ये बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल हो सकता है, पता नहीं नाम लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, लेकिन आपने एक वीडियो बनाई थी एक ग्रॉसरी ऐप के खिलाफ रोस्ट किया था, नाम ले दूं सर? ग्रोसरी, स्विगी, इंस्टामार्ट। हाँ अच्छा अच्छा। तो कह रहे ब्लिंकिट वालों ने आपको पैसे दिए थे? नहीं, बिल्कुल नहीं। मिलने चाहिए थे सर आप। नहीं, कहीं से कुछ पैसे नहीं मिला था, वो जेन्युइन था बिल्कुल। हाँ। मुझे लगा भी नहीं कि कोई चीज रोस्ट हो जाएगी, मुझे मालूम नहीं था रोस्ट है ये। वो तो अच्छा। लोगों ने बताया आपने रोस्ट कर दिया इसको।